Radhe Radhe all. Hope you are doing well. I am Somi and I'm originally from Patna, Bihar. और फिलहाल मैं पुणे में रहती हूँ with my husband and my 4 years old son and also with my sister, my younger sister. ये हुआ मेरे बारे में, मैं कहाँ रहती हूँ, मेरा नाम क्या है, मैं किसके साथ रहती हूँ. अब बात करूँगी why this platform I choose. मेरे लिए इस प्लेटफॉर्म को चूज़ करना bit challenging because as a person I'm very quiet. मैं easily mingle नहीं हो पाती and that's the reason मेरे friends उतने नहीं हैं because मैं अपनी बातें खुल के नहीं कर पाती. But somehow मैंने कुछ side effects face किया है, so I thought this platform मेरे लिए अच्छा होगा अपने बातों को रखना, कुछ सीखने को और सिखाने को भी. मेरे लाइफ के कुछ पॉकेट वॉच मीन्स मेरा चैनल का नाम पॉकेट वॉच #सोमी है. मैं अपने लाइफ का पॉकेट वॉच मीन्स अच्छी बुरी वक्त आप सबसे शेयर कर सकूं, आप सबसे थोड़ी बातें कर सकूं, बट स्टिल मैं आप सभी को अगले आने वाले व्लॉग्स में अपने घर में एंट्री कराऊंगी और अपने बाकी बचे मेंबर्स से मिलवाऊंगी. माय हस्बैंड, माय सन एंड माय सिस्टर. आगे जाके आप मेरे फैमिलीज़ को देखोगे, मेरे फ्रेंड्स को देखोगे, उनसे भी रिलेट करोगे एंड मैं आपसे मिलवाने वाली हूँ बहुत जल्द. अगर आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं, मेरी लाइफस्टाइल, मेरे फैमिलीज़, मैं कैसे रहती हूँ, मेरे डे टू डे लाइफ क्या चल रहे हैं मेरा लाइफ में, अगर आप स्नीक पीक करना चाहते हैं, सो प्लीज़ डू वॉच माई वीडियोज़. थर्सडे, डोंट फॉरगेट, थर्सडे एंड संडे हमारी वीडियोज़ आएंगे. टिल देन टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एंड सपोर्ट माई चैनल पॉकेट वॉच #सोमी. Please subscribe to my channel and hit the bell button to get more new videos. Radhe Radhe.